So this is the velocity of wind, which is 12 meters per second. This is the velocity of rain, which is 35 meter per second. So students, you are supposed to join the vectors to add them, okay, and treat them as free vectors. So you can join them in two ways. And this wind of velocity vector over here or over here. So you have two choices. But if you join here, you have to use then triangle law. If you are joining it over here, then you have to use a parallelogram law. So answer will remain the same, but the formula that we have done is the formula that we know, that resultant is equals to under the root vector A, magnitude of vector A, square of it for B also, and 2AB cos theta. This, the magnitude and the direction, it is tan alpha is equals to alpha is suppose making an angle with A, then B by B, and tan is sine by cos, and that's theta, which is angle between the two vectors. So this is vector A and this is vector B. So even before we draw the figure, we know the, so this is your resultant R, which is A plus B. So that's how you have added two vectors. So write their magnitude separately and the direction. So this is the magnitude and this is the direction. So we have done it with parallelogram law. So that is why we prefer to join the vectors by tail. Okay. Now, let us find how this boy should hold the umbrella, who is standing at the bus stop. Okay. So bring this vector over here. So So, what's the theta? yes. What's the theta? Value of theta? Value of theta. Theta is the angle between vector A and vector B. Okay. So what's the value? 90 degree or any other? So if theta is suppose 90 degree, then what will happen to these two formulas? R will be equal to, so theta is 90 degree means this angle is 90 degrees, so it's a special case. So in 90 degree, we are getting the parallelogram that we are getting A is a rectangle. Rectangle is also a parallelogram. So that is my resultant. And here, if you put theta is equals to 90 degree, then cos 90 degree is equals to 1, and sine 90 degree is equals to 0. Sorry. Cos 90 is 0, sine 90 is 1. So now rewrite these formulas. What will be the magnitude and what will be the direction of this? Suppose, so this is angle alpha. So angle alpha is, it is making with the vector. So where have you written? So this alpha is with A. So students always write A here and B here. Okay. So don't exchange them. And that's your angle alpha. Okay. So now R will be equals to under the root
That's a very good question you have asked. A square plus b square plus 2ab. What is cos 90? Cos 90 is 0. So r will be equal to a square plus b square. So when it is 90 degrees, so this length r is the hypotenuse. So hypotenuse is equal to under the root perpendicular square plus base square. Okay. And what will be tan alpha equals to? So this is, we are doing a special case when theta is equals to 90 degrees. So tan alpha is equals to, put the theta equals to 90 degree here. So b into sine 90. What is sine 90? 1 divided by a plus b into cos 90. Cos 90 is 0. So you get tan alpha is equals to b by a. So this is nothing but just like your formula, perpendicular upon base. Yes. So when it is 90 degree, you can tell the magnitude by hypotenuse theorem, and you can tell this angle by the trigonometric ratio of tan alpha. Okay, so very important point, and thank you for asking the question. So students, you ask questions, I get to know better about what you are thinking, and then I teach you according to that. If there is any doubt, please ask questions. Okay, so students, please note it down. Okay, I'm giving you 2 minutes to note it down. So this is general case, and this is specific case. So it's a special case when theta equals to 90. Okay, so theta is, what is parallelogram law? When we join vectors, so join vectors by their tails. So what is tail of a vector? This is the vector. Its direction is told by this arrow, this direction, and its magnitude is by the length. Okay. So this we call the tail of the vector, and this we call the head of the vector. Okay. So if you join these two vectors, this is a vector. So these were the two vectors that you have, a vector and this b vector. So we have joined them by tail, make a parallelogram, and then, so join the vectors by tail. So diagonal is the resultant. Diagonal is the resultant vector. Okay. तो ये है parallelogram. इसमें theta क्या है? Angle between A and B. Okay. Alpha क्या है? Angle between resultant and A. Okay. चल. अब सब पता लग गया? यस सर. वेरी गुड, वेरी गुड. नोट डाउन कर लो. बहुत अच्छा. ये पता होना जरूरी आज का लेक्चर के लिए. प्लीज नोट इट डाउन. और जो बच्चा नोट करता चला जाए, वो मैसेज बॉक्स में मैसेज डालता चला जाए, पता लग जाएगा मुझे कि कितने स्टूडेंट्स नोट कर लिए. ठीक है. सो कीप ऑन सेंडिंग मैसेजेस इन द मैसेज बॉक्स.
Lots of students have done. Ayush, Tanishq, Shubham, Nidhi, Yogesh, Khushi, Isha, Karuna, Yashasvi, Saloni, Jyoti, Manav, Varsha, Sunny, Kanupriya, Vansh, Sia, Anshu, Jay, Naman, Rajiv, Sneha, but still lot of students are left. Dipanshu Malik, yes, still lot of students have not sent the message. Lakshya, yes, I want the message from everyone. A lot of students are left. Those who have sent, Harsh, Ayush, John, Jiten, Rakhi, but still there are a lot of students who are left. So what you people are waiting for? Huh? So half of the students have sent the messages. What about the rest? Are you people still doing your work? Please hurry up. It is very important to make notes, students. And today's lecture is one of the most important lectures. Come on, I am waiting for your messages, those who haven't sent. Yes, Jayant. See, I will start calling your names. I want a message from each and every student. Nishant, okay. What about the rest? Please send your messages that you have done the written work. Arzu, okay. Himanshi, okay. What about the rest? Jensi, you still haven't sent your message that you have done your work. This is what you want me to call the names. Karuna,
Come on, students. I have given you enough time. Okay. Now, see, we are going to join them by tail. So this is, see, this is our raindrop. Okay, what is it? Raindrop, and we are considering it as a point object, right? Yes. So there are two velocities acting, means two velocities. Okay, one is the gravitational force acting downward, and another is the force due to wind. So where will this raindrop go? Two forces are acting on it, and it has two. So net force is, see, if it is means here, it is hitting with at this point. The velocity is 35, this magnitude is 35 in this direction, and this magnitude is 12 in this direction. So complete this parallelogram. So of course here you are getting, so when theta is equal to 90 degree, you don't even need to apply this general case. Directly write the formula using these special cases. Okay, so students, let us assume this angle as alpha. This theta is equal to 90 degree here. So that's the special case. So let us find the magnitude and direction separately of this resultant. So this is your resultant velocity. Okay. You can write it only R, or you can write it as, because VR, you will get confused it with this VR. Okay. So let's write only capital R as a resultant. So what is the magnitude of this resultant velocity? So this is resultant velocity is given by vector R. So we'll find the, find its magnitude and directions. Okay. So simply you can make a triangle also. That is your angle alpha. So what is this? This is 12, so this is also 12. So that's 12, and this side is 35. So what is this? Hypotenuse square. So hypotenuse square, that is this side, this is our R. So resultant velocity. So the magnitude of resultant velocity R will be given by under the root perpendicular square plus base square. So 35 square plus base square. Therefore, R is equals to 37. Very good. बहुत बढ़िया बेटे, बहुत अच्छे, बिल्कुल ठीक आंसर है. तो आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो यू विल गेट इट एट एज R is equals to 37 मीटर पर सेकंड. वेरी गुड. सो फर्स्ट थिंग यू हैव डन, मैग्नीट्यूड ऑफ द वेक्टर यू हैव कैलकुलेटेड. नाउ व्हाट अबाउट द डायरेक्शन? दिस इज थीटा. सी, व्हेन आवर एंगल इज हियर, सपोज दिस अल्फा इज हियर, so the side opposite to it we call it perpendicular, and the side adjacent to it is we call base. So what base has become now? 35. Yes. What is your perpendicular opposite to this? Is this clear, students? So you can call it opposite side, adjacent side, that's your choice. But tan alpha is perpendicular upon base. So what is perpendicular? 12. What is base? 35. Is this okay? Now students, you will calculate and you will find that tan alpha is equals to 0.342. Now we will say, sir, how to find alpha? See, that you can find with the help of calculator. Okay, so you have you can, like, I will give you one of the websites, like just Google search inverse
टेंजेंट कैलकुलेटर, ओके, इनवर्स टेंजेंट कैलकुलेटर। सी व्हाट्स द वे ऑफ राइटिंग इट, इसका लिखने का ढंग देखे क्या है? हम टेन थीटा की वैल्यू ये है तो अल्फा विल बी इक्वल्स टू, मतलब जो एंगल है आपका उसको कैसे लिखेंगे? अल्फा इज इक्वल्स टू टेन इनवर्स 0.342, ओके। और जब आप कैलकुलेटर में ये वैल्यू डालेंगे, मतलब किस एंगल पर टेन की वैल्यू ये होती है, ओके, इसका मतलब है टेन थीटा की वैल्यू कितनी है, तो ये आपको किसकी वैल्यू दे रहा है? टेन अल्फा की या टेन थीटा की, जो भी आप कहें। यहां ये किसकी वैल्यू देगा टेन इनवर्स आपको? थीटा की। तो स्टूडेंट्स जब आप इसको कैलकुलेटर में डालेंगे, मैंने आपको बताया इनवर्स टेंजेंट कैलकुलेटर, और एक ये साइट अच्छी रीप्रिंट टेबल करके आएगी, गूगल सर्च करेंगे तो रीप्रिंट, रीप्रिंट नहीं है, रैपिड टेबल्स है, सॉरी रैपिड टेबल्स, तो आप इसको नोट कर लें क्योंकि तो आपको जरूरत पड़ेगी इस साइट की क्वेश्चंस करने के लिए। सर एग्जाम में क्या होगा? एग्जाम में हम आपको वैल्यूज देंगे, ओके, जैसे 10, ये वैल्यू आपको एग्जाम में मिलेगी 10 इनवर्स 0.34। इज दिस क्लियर स्टूडेंट्स? तो वहां पर आपको जो ये गूगल सर्च करेंगे यहां पर इनवर्स टेंजेंट कैलकुलेटर में, तो इस साइट पे जाना, रैपिड टेबल्स ये शो होगी और आपको मिलेगा 10 इनवर्स डैश, तो इसमें आप वैल्यू भर देना तो आपको आंसर मिल जाएगा आपका कितना डिग्री है। तो ये मैंने उसमें फिल किया तो मेरे को आंसर मिला 18.88 डिग्री। आप देख रहे हैं सारा मेरा टू सिग्निफिकेंट फिगर्स में है, तो मैं आंसर भी टू सिग्निफिकेंट फिगर्स में लिखूंगा एंड दैट विल बी 19 डिग्री। तो आप दैट इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू और इक्वल टू 90 डिग्री आल्सो, दैट इज करेक्ट। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से आप कैलकुलेट करेंगे। इज दिस क्लियर टू एवरीवन? सर आपने ऊपर शायद डायरेक्शन गलत लिख दी, वो ईस्ट से वेस्ट जाएगा तो साउथ टू वेस्ट डायरेक्शन में रिजल्टेंट हो जाएगा शायद। वेस्ट टू ईस्ट इधर जा रहा है पर सर फिर इधर तो ईस्ट होता है ना। हाँ अच्छा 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 कोई बात नहीं, ईस्ट इधर है वेस्ट उधर है, तो हम इसको डायरेक्शन को ऐसे लिख लेते हैं, पूरा क्वेश्चन चेंज करने के बजाय डायरेक्शन चेंज करते हैं। दिस इज ईस्ट, दिस इज वेस्ट। थैंक यू योगेश। तो सर जो रिजल्टेंट है हम ये बोलेंगे कि जो डायरेक्शन रिजल्टेंट की वो साउथ वेस्ट हो जाएगी। बहुत अच्छा क्वेश्चन किया आपने, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। अब देखो इसकी डायरेक्शन कैसे लिखेंगे, सबसे पहले आप इसकी साउथ लिखो, सबसे पहले क्या लिखो? साउथ। अब साउथ को डिस्क्राइब करेंगे हम, क्या करेंगे साउथ को डिस्क्राइब, तो सबसे पहले लिखो साउथ, ये आपकी होगी मेन डायरेक्शन, और उससे उसके साथ लिखो 19 डिग्री वेस्ट, ये हो गया आपकी डायरेक्शन। तो बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स कैसे लिखना है, तो सबसे पहले लिखने का ढंग सीखिए। सबसे पहले क्या लिखेंगे, जो आपका मेन है नाउन वो क्या है? साउथ डायरेक्शन। ये डायरेक्शन कौन सी आपकी? वेस्ट डायरेक्शन। तो साउथ से आप कितने डिग्री मुड़ गए इधर? 19 डिग्री। तो कैसे लिखेंगे, साउथ पहले लिखेंगे और उसके बाद क्या लिखेंगे? 90 डिग्री वेस्ट। तो ये आपका डिस्क्राइबिंग है, एडजेक्टिव है, तो मेन डायरेक्शन साउथ और 19 डिग्री। इज दिस क्लियर? सबको लिखना है, ढंग पता लग गया? यस। अब इसका दूसरा ढंग क्या लिखने का, ये तो मैंने आपको पहला ढंग बता दिया, दूसरा ढंग क्या लिख सकते हैं आप? वर्टिकल के साथ ही एंगल बना रहा है तो आप लिख सकते हैं यू कैन राइट नाइनटीन डिग्री विद द वर्टिकल,
alpha is angle is resultant angle. So the boy, the angle in which the boy should hold the umbrella is 19 degree with the vertical. ऐसे बोल दो आप, या फिर आप ऐसे बोल दो बट दिस इज मोर अप्रोप्रिएट कि भाई वर्टिकल के साथ कितने डिग्री का एंगल बनाएगा वो 19 डिग्री का, ठीक है ना. तो हेयर रिजल्टेंट वेलोसिटी मेक्स, ये 90 डिग्री एंगल कौन बना रहा है? हाँ आर है ना, कौन बना रहा है रिजल्टेंट वेलोसिटी? यस सर, रिजल्टेंट वेलोसिटी मेक्स 19 डिग्री एंगल विद द वर्टिकल. ये लो, और भी अच्छा आंसर हो गया आपका. यहां क्या लिखोगे डायरेक्शन में? आर इज 19 डिग्री वेस्ट ऑफ साउथ. चलिए तो स्टूडेंट्स, आई होप आपको डायरेक्शन लिखनी आ गई. बिल्कुल आराम से आप इस क्वेश्चन को करेंगे, कोई भी क्वेश्चन आए. इन क्वेश्चंस में बच्चों बहुत दिक्कत होती है, हर साल पता नहीं कितनी कितनी बार पूछते हैं वो पूरे साल में. नहीं क्यों? क्योंकि वो उसको रटते हैं, समझते नहीं है. तो अगर आपने समझ लिया तो कोई दिक्कत ही नहीं है. तो इस तरीके के क्वेश्चंस ही हमारा टारगेट है आज का. ओके चलिए, डन स्टूडेंट्स. चलिए यस सर, नोट इट डाउन. आई एम गिविंग यू 2 मिनट्स टू नोट इट डाउन. नोट कर लिया तो बेटा दोबारा से रीरीड करो. जो बच्चा नोट कर लिया है वो दोबारा से पढ़ो इसको, और ज्यादा अगला क्वेश्चन करने में हेल्प मिलेगी. ठीक है, स्टूडेंट्स जब हम टेन इनवर्स में यहाँ वैल्यू लिखते हैं, जो कि हमारी वैल्यू आती है एंगल की, वो हम यहाँ लिख देते हैं. जैसे ये है वैल्यू, तो यहाँ हमारे पास एंगल आ जाता है, जो हमारा एंगल होता है वो होता है अल्फा.
ओके तो ये मैंने बता दिया, सब ये कैलकुलेटर से करेंगे। आप में से देख भी लिया होगा एक दो ने, तो ये अभी जिसके पास टाइम होगा देखा ये कैलकुलेटर, वैल्यू पुट करके देखी बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करें। स्टूडेंट्स बस आपको अगर फिजिक्स सीखनी है तो जो आपको आपका टीचर है वो बेस्ट फिजिक्स सिखा सकता है आपको, समझ गए। जब आप एक्सपर्ट हो जाएं तो फिर बुक पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर बुक से भी सीख सकते हैं। तो एनसीईआरटी की बुक्स ही बेस्ट बुक्स हैं वैसे तो, प्रैक्टिस के लिए दूसरी बुक्स भी हो सकती हैं। चलिए स्टूडेंट्स तो ये एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन था एग्जाम्पल 4.1। तो आप ये ना देखें अभी कि आप जो आपके टूल्स हैं जो ढंग है उससे क्वेश्चन सॉल्व करें। ओके चलिए तो आपको इसी ढंग से सॉल्व करना है। फिजिक्स में प्रॉब्लम कब आती है, प्रॉब्लम जब आती है आपको मैंने क्वेश्चन दिया डू दिस क्वेश्चन, आप क्या करेंगे उसका सॉल्यूशन देखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला काम तो आपका ये होगा क्वेश्चन क्वेश्चन करना, तो दूर सबसे पहले उसका आंसर देख लो और फिर उसका सॉल्यूशन रीड करने लग जाएंगे। और उसका ढंग बिल्कुल अलग होगा जिस ढंग से हम सीख रहे हैं, क्योंकि एक ही चीज को करने के बहुत सारे ढंग है, आपने पता है ना। ए से बी पहुंचने का कोई एक रास्ता तो है नहीं, यहां से यहां भी जा सकते हैं, यहां से यहां भी जा सकते हैं, यहां से यहां भी जा सकते हैं, यहां से घूमते फिरते ऐसे जा सकते हैं, यहां से घूमते फिरते। अब आपको सिखा दिया ये रास्ता और फिर ऐसे, अब आप कहोगे नहीं सर वो बुक में ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, आप यहां उलझ के खड़े हो जाएंगे। तो इसीलिए बेटा जो आपको ढंग क्लास में सिखाया जाए वो लॉजिकल है, बुक्स एक्सपर्ट्स ने लिख रखी है, आप एक्सपर्ट अभी है नहीं, ठीक है। तो हम आपको स्टेप बाय स्टेप सिखा रहे हैं, तो इसलिए जो आपके नोट्स हैं वही आपकी बुक है। प्रैक्टिस जहां मर्जी से करें क्वेश्चन, लेकिन जो थ्योरी है जो कंसेप्ट है वो नोट से समझें, और काम करना ढंग भी अपने नोट से समझें, तभी बात बनेगी आपकी। ओके चलो तो ये मोटर बोट इज रेसिंग, ये 4.3 है, 4.2 हमने कर लिया था, ये फार्मूला ड्राइव करना जो पैरेललोग्राम लॉ का था उसका एक पार्ट हमने कर लिया। चलिए ए मोटर बोट इज रेसिंग टूवर्ड्स नॉर्थ, चलिए ये भी डायरेक्शन की बात हो रही है, तो इस बार हम डायरेक्शन बना लेते हैं पहले, ये नॉर्थ। तो मोटर बोट जा रही है नॉर्थ की तरफ, चलो जी वेलोसिटी ऑफ बोट लिख लेते हैं, और ये है अपना इसका मैग्नीट्यूड 25 किलोमीटर पर। ओके द वाटर करंट इन दैट रीजन इज 10 किलोमीटर पर आर इन द डायरेक्शन ऑफ 60 डिग्री ईस्ट ऑफ साउथ, चलिए 60 डिग्री ईस्ट ऑफ साउथ बनाना सीखें। क्या बताया था सबसे पहले, ये आपकी मेन डायरेक्शन है, ये आपका नाउन है, ये साउथ हो गया आपका, और उससे 60 डिग्री ईस्ट में चलेंगे, तो ये चले 60 डिग्री ईस्ट में, यानी कि यहां से ये, तो ये हो गया आपका ईस्ट, सॉरी वो फिर से उधर डायरेक्शन वेस्ट की तरफ बना दिया मैंने, तो ईस्ट की तरफ चलना है, तो ये है डायरेक्शन आपकी ईस्ट। तो पहले मेन डायरेक्शन ये आपकी साउथ, और साउथ से कितना टर्न करेंगे 60 डिग्री ईस्ट, तो यहां से 60 डिग्री ईस्ट टर्न कर जाओ, ये हो गया आपकी डायरेक्शन। इज दिस क्लियर स्टूडेंट्स। तो यानी कि ये जो आपका वेक्टर है, अब इस वेक्टर को मुझे ये हो गया आपका वेलोसिटी ऑफ करंट, अब करंट या इलेक्ट्रिक करंट है नहीं, वाटर करंट है, तो इज दिस क्लियर स्टूडेंट्स। तो ये 60 डिग्री है, तो ये कितना बन जाएगा 30 डिग्री, तो यहां हम इसको लाकर अब क्या करते हैं ज्वाइन करते हैं इस वेक्टर को राइट बाय टेल्स, और ये हमने कर दिया ज्वाइन, और ये बन गया वी सी, क्योंकि हमें इन दोनों के बीच में एंगल निकालना है, तो ये आपको पता है ये एंगल कितना था 90 और ये कितना है 30, तो टोटल एंगल कितना बन गया यहां से यहां तक 120 डिग्री, कितना बन गया 120। अब बेटे ये समझ आ गई ये बात, yes, तो ये आपका मैग्नीट्यूड इसका 25 और इसका मैग्नीट्यूड कितना है 10, ओके।
तो वही तरीका अपना क्या करेंगे। अब इसमें स्पेशल केस तो है नहीं कि भाई आपका रेक्टेंगल बन रहा है, तो इसलिए क्या करेंगे, पहले अंडर रूट में ए स्क्वायर बी स्क्वायर प्लस टू ए बी कॉस थीटा। ओके दैट्स गुड। सोचो सभी, आर इज इक्वल्स टू हंड्रेड। हाँ स्क्रीन पे तो कुछ प्रॉब्लम है, एक सेकंड जस्ट वेट। नाउ आर यू एबल टू सी द स्क्रीन? ओके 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 नाउ इज इट ओके? सर स्टूडेंट्स, यहाँ पर फार्मूला हमें पता है दो चीजें होती हैं। सबसे पहले ये फिगर बना लिया, अगर अपनी प्रॉब्लम हो तो ए और बी जो स्टैंडर्ड फिगर आपकी, कोई इशू नहीं है बिल्कुल, ये बी, जिसे कोई कंफ्यूजन ना हो, ये आपका रिजल्टेंट आर, ये एंगल था थीटा ए और बी के बीच में, और ए और रिजल्टेंट के बीच में अल्फा। पहले इन इसका मैग्नीट्यूड लिखेंगे रिजल्टेंट का। अब बेटे बोलो जल्द से, मैग्नीट्यूड क्या होता है अंडर द रूट? वेरी गुड। उसके बाद डायरेक्शन, टेन अल्फा इज इक्वल्स टू, सबसे पहले अल्फा किसके साथ है? ए के साथ। तो बच गया दूसरा कौन सा वेक्टर? बी। तो बी साइन थीटा अपॉन बी कॉस। ओके यहां यहां कुछ नहीं है, यहां जीरो है, ठीक है। चलिए डन। तो स्टूडेंट्स यही आपका सेम यहां पर, बस इसको थोड़ा सा एंगल्स को चेंज कर दिया, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, पैरेललोग्राम, यस और नो? यस। और ये आ गई आपकी रिजल्टेंट वेलोसिटी, क्या आ गई? रिजल्टेंट। यानी कि बोट इस डायरेक्शन में जाएगी। ओके ये है इसका फायदा कि भाई पानी उसको इधर खींच रहा है, बोट इधर जा रही है तो इस डायरेक्शन में जाएगी, लेकिन हमें नहीं पता ये एंगल कितना है। टोटल 120 है डेट वी नो, लेकिन अभी हमें ये एंगल निकालना है। ये एंगल अल्फा है, आपको पता है। अब आप इसके साथ एंगल निकालना चाहते हैं, इसके साथ, ये आपकी मर्जी है। तो आप वर्टिकल के साथ एंगल निकालें, क्योंकि इसके साथ तो एंगल किसी को बताएंगे तो समझ आएगा नहीं। या तो एंगल्स हमेशा हॉरिजॉन्टल के साथ बताए जाते हैं या किसी के साथ बताए जाते हैं, वर्टिकल के साथ। इज दिस क्लियर? तो यहां हॉरिजॉन्टल तो आपके पास है नहीं, आपके पास क्या है यहां पर? वर्टिकल। तो ये एंगल क्या मानेंगे इस बार? अल्फा। तो थीटा हो गया 120 डिग्री, अल्फा आपको निकालना है। सबको बात समझ में आ गई? तो रिजल्टेंट वेलोसिटी क्या होगी बेटा? अंडर द रूट, बोलो जल्दी से, ए कितना आपका? 10 मान लो, 25 ए की बात है, तो क्योंकि इसको ए मानना है तो इसको मान लेते, क्योंकि अल्फा हम ए के साथ बनाते हैं इसलिए, ठीक है। तो ये मान लिया आपका ए, अल्फा ए के साथ है, और ये मान लिया आपका बी। तो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू इंटू ए इंटू बी, तो 2 इंटू 25 इंटू 10 इंटू कॉस ऑफ थीटा। कॉस कितना है? 120 डिग्री। अब दोबारा से देख लें, ये निकालना सीखना कैसे निकालते हैं। ये हमारे चार क्वाड्रेंट होते हैं, इसमें ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज पॉजिटिव होती हैं, इसमें सिर्फ साइन पॉजिटिव होता है, बस हमें दो ही चाहिए, बाकी नहीं चाहिए। यानी कि इसमें कॉस क्या होगा? नेगेटिव। टेन क्या होगा? नेगेटिव। ओके इसमें सब पॉजिटिव होते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ साइन पॉजिटिव होता है। तो अब हम कैसे निकाल लें इसको? सपोज साइन 120 डिग्री है या कॉस 120 डिग्री है, तो इसको कैसे निकालते हैं सर? ध्यान से देखेंगे, इसको लिखेंगे कॉस 120 को क्या लिख सकते हो आप? 90 प्लस 30 लिख सकते हो। 120 को क्या लिख सकते हो?
90 प्लस 30 लिख सकते हो। अब अगर यहां पर 90 है तो क्या होगा इसका, इसका बेटे एक ही आंसर आएगा उससे आप। इसमें सर इसमें आइडेंटिटी बन जाएगी ना, कोस 90 प्लस थीटा तो साइन थीटा हो जाता है। अरे अभी आप बिल्कुल सही है बेटे, आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन आपकी क्लास में हम स्टेप बाय स्टेप करें तो बेटर है, एक ही ढंग सीखें, फिर मैं चार ढंग सिखाऊंगा अगली क्लास में, आधे बच्चे आएंगे आधे नहीं आएंगे। मेरा तुम्हें पता है ना एडवांस कितना लेवल है, तुम्हें भी समझ में आना बंद हो जाएगा फिर तो, इसीलिए स्टेप बाय स्टेप चलो, है ना। एक ढंग तो सिखा दूं जिससे कि मतलब जिससे कि हर कोई कर सके, लेकिन आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि आप इसको कॉस ए प्लस बी के फॉर्मूले से भी सॉल्व कर सकते हो, कॉस 180 माइनस 60 से भी कर सकते हो, है ना। तो सारी चीजें कोई भी गलत नहीं है, लेकिन जो मैं सिखा रहा हूं यहां पर उसको सीखने की कोशिश करो, यूनिफॉर्मिटी मैं उस ढंग से सिखा रहा हूं जिससे हर स्टूडेंट की हेल्प हो सके, आपकी भी प्लस अदर बच्चों की भी, ठीक है ना। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ये एक तरीका जो है वो आपको बता रहे हैं। तो अगर यहां 90 है तो हम क्या करेंगे, या 270 है तो ये जो एंगल यहां लिखा है इसका कोसाइन ले लेंगे, तो कोसाइन साइन का कॉस, कॉस का साइन, तो इसलिए यहां 90 लिखा है और यहां कॉस का आ जाएगा साइन, ओके। और यहां प्लस माइनस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप डायरेक्ट लिख दो 30 डिग्री, ये डायरेक्ट यहां आ जाएगा। तो स्टेप नंबर वन, स्टेप नंबर टू, स्टेप नंबर थ्री क्या होगा, ये कॉस 120 डिग्री कौन से क्वाड्रेंट में है, कॉस 120 यहां पर है, तो यहां कॉस 120, यहां कॉस की वैल्यूज क्या होती है सारी सारी नेगेटिव, तो इसका मतलब ये वैल्यू भी क्या होगी, नेगेटिव होगी। तो साइन कहां से लेंगे, साइन यहां से लेंगे। तो इसमें एक दो तीन, तीन बातें हैं। सबसे पहली बात, कौन सी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होगी वो कहां से लेंगे, वो इस पे डिपेंड करेगा यहां 90 है या 180 है क्या है। अगर 180 है तो ऐसा कैसे लिख देना, 90 है तो चेंज कर देना। दूसरी बात, एंगल कहां से लेंगे, एंगल यहां से एज इट इज लेंगे, यहां प्लस हो या माइनस हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप जो एंगल ऐसे ऐसे लिखते हैं। तीसरी बात, साइन कहां से लेंगे, साइन डिपेंड करेगा कि जो आपका कॉस 120 है कौन से क्वाड्रेंट में है, इज दिस क्लियर। और साइन 30 अब आपको पता होता है, तो साइन 30 कितना होता है, 1/2। तो इस तरीके से आपने देखा कि कॉस 120 वैल्यू आ गई -1/2, तो यहां पर इस क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, नेगेटिव होता है, इसलिए मैंने यहां पर लिख दिया था पहले नेगेटिव और बाद में वैल्यू आ गई। अब आप साइन 120 की वैल्यू निकालने तो बिल्कुल सिमिलर तरीके से बताएंगे बेटे मेरे को। हाँ योगेश बताओ, अब यहाँ क्या आएगा, कॉस, वेरी गुड, फर्स्ट स्टेप कॉस, हाँ अगला स्टेप, हाँ आयुष बताओ, हाँ क्वाड्रेंट बाद में चेक करेंगे, सबसे पहले स्टेप ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो लिखी, सेकंड स्टेप जो एंगल है एज इट इज लिख दिया, थर्ड स्टेप अब चेक करेंगे कि भाई साइन 120 जो है कौन से क्वाड्रेंट में है, कौन से क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है 0 से 90, अगला क्वाड्रेंट 90 से सेकंड क्वाड्रेंट में, बिल्कुल ठीक है। तो सेकंड क्वाड्रेंट में साइन की वैल्यू क्या होती है, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन की वैल्यू, साइन क्या होता है, प्लस, पॉजिटिव होता है साइन, ओके। तो क्या आ जाएगा यहां पे, पॉजिटिव, तो जो साइन की, इज दिस क्लियर, तो क्या आया आंसर, यस अंडर रूट 3/2 प्लस, हाँ तो ये आ गया आपका आंसर। तो इस तरीके से हम वैल्यूज निकालते हैं, ठीक है, चलो। तो स्टूडेंट्स इसी की ज्यादा जरूरत पड़ेगी आपको, एंगल निकालोगे तो इसकी साइन 120 की जरूरत पड़ेगी आपको, और जब मैग्नीट्यूड निकाल लेंगे तो आपको कॉस 120, तो यही दोनों वैल्यूज आपको ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है, तो इन दोनों वैल्यूज को आप ध्यान रख लो बस, बाकी हमारा काम नहीं है। बाकी आप ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर पढ़ोगे अपना मैथ्स में, उसमें आप डिटेल में करना, ठीक है। यहां तो हम सिर्फ अपना जो हमारा काम है, सिर्फ कॉस 120 की जरूरत पड़ेगी और साइन 120 वो हमने निकाल ली अपनी वैल्यूज। चलिए तो स्टूडेंट्स अब आर निकाल सकते हैं आप, हाँ बेटा, 625 प्लस 100 प्लस, अच्छा ये बताओ ये कितना आया, 25 इंटू 2 15 इंटू 10 और कॉस 120 वैल्यू कितनी होती है,
बस तो आप आराम से लिखेंगे ना, स्टेप बाय स्टेप, कोई जल्दी नहीं है। आप लर्नर हैं, बहुत शुरुआत में कर रहे हैं, तो बिल्कुल आराम आराम से लिखें, स्टेप बाय स्टेप लिखें, कोई जल्दीबाजी ना करें, तो आपके आंसर सारे सही निकलेंगे। ढंग आपको सिखा दिया है, ये वीडियो अपलोड भी हो जाएगा, कोई बात समझ नहीं आती दोबारा से देख लेना, तो क्लियर हो जाएगा। कोशिश करो साथ साथ समझो। तो स्टूडेंट्स ये आ गया 725 माइनस 250, तो कितना आया भैया अंडर द रूट बताओ? 475। अब देखो ये आपको पता 22/22, हम इसको लिख सकते हैं 2 × 11 × 22, क्योंकि 11 से मल्टीप्लाई करने का तरीका मेरे को पता होता है, वो क्या होता है, ये दोनों 2 2 लिखो और बीच में इनका सम लिख दो, तो सम कितना इसका, कैसे लिखते हैं ये 2 2 2 2, 11 से मल्टीप्लाई करके ऐसे आता है ना, तो बीच में क्या आता है उसका सम, तो 2 और 2 का सम कितना होता है 4। ये तरीका समझ में आ गया ना कहां से क्यों लिखा मैंने, क्लियर है ये बात? तो 11 से मल्टीप्लाई करने का, उसके बाद किससे मल्टीप्लाई कर दे 2 से, ये सारी चीजें ओरली हो जाएंगी आपके, एक बार इसको लिखेंगे फटाफट यहां से सीधा कि भाई ये कि मेरे को तो साफ दिखा दे 22 × 22 याद भी होता है, तो ये कितना हो गया 484। अब ये 484 तो नहीं है लेकिन उसके बिल्कुल आस पास है, थोड़ा सा कम होगा, आप एग्जैक्ट लिखना चाहें तो 0.9 लिख सकते हैं, 21.9, ठीक है। लेकिन क्योंकि आपको जो आंसर है वो दो उस तक लिखना है, किस तक लिखना है, 2 significant figures तक, आई बात समझ में? तो ये आया आपका 21.9, लेकिन 2 significant में लिखना, तो क्या लिखेंगे 22 किलोमीटर पर आवर। हाँ, तो आपको स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल सारी चीज अच्छे से समझ आ रही है, कोई प्रॉब्लम है बेटे? नो सर। चलिए उसके बाद अब आप लिखिए tan अल्फा, तो tan अल्फा का फॉर्मूला आपको पता है बी साइन थीटा अपॉन, अब ये ध्यान रखने वाली बात है कि जो अल्फा है वो किसके साथ होना चाहिए, जिसके साथ, जिस वेक्टर के साथ आपने जो है वो रिजल्टेंट, और जिस वेक्टर के साथ आपका एंगल अल्फा है, तो ये है मेरा रिजल्टेंट और ये है मेरा वो, तो यहां 25 लिख दो बस, ये तरीका याद रखना बस मेरा, तो ये आपका रिजल्टेंट है और ये आपका एक वेक्टर जिसके साथ ये एंगल है, तो जिसके साथ हो ये यहां लिख दो, लिख दिया। अब उसके बाद जो दूसरा वेक्टर बचा वो लिख दो, दूसरा कौन सा बचा, टेन, तो टेन लिख दो। उसके बाद टेन क्या होता है, साइन अपॉन कॉस, और अब जो थीटा है दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल है 120 यहां और 120। लिखने का ढंग आ गया बेटे सबको? तो ये हो गया, अभी आप जल्दी मत करो किसी चीज की भी, चीजें इतनी आसान भी नहीं है कि आप उनको फॉर ग्रांटेड ले लो कि हाँ मैं तो एक्सपर्ट बन गया हूं, फिर तो हम ऐसी फीलिंग क्यों लाएं मन में कि कोई चीज मुश्किल है, हम तो ऐसी फीलिंग रखें भाई सब कुछ बहुत ही आसान है, इस तरीके से हम सीख रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप करें, बिल्कुल जल्दी ना करें, कम से कम 1-2 महीने के लिए, 1 महीने में आप एक्सपर्ट हो जाएंगे, फिर थोड़ी स्पीड भी दिखा सकते हैं। चलिए तो स्टूडेंट्स ये आ गया आपका, अभी तो सॉल्व करें, बताओ मुझे कितना आया, देखो बेटा ऊपर कितना आएगा 10√3/2 डिवाइडेड बाय, एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा 50 − 10 डिवाइडेड बाय 2, आ गया सबका? Yes. 2 से 2 कैंसिल, yes. तो क्या बना आपका? √3/4। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, तो डेट इज अपॉन 40, तो डेट इज √3/4, बहुत ही बढ़िया। तो स्टूडेंट्स अब अगला स्टेप ध्यान से देखेंगे, क्या लिखेंगे, अल्फा इज इक्वल्स टू टेन इनवर्स √3/4, तो ये आप कैलकुलेटर से ही निकाल लेंगे, कैलकुलेटर से इसकी 1.732/4 निकाल लो, ये आप अपने आप निकाल सकते हैं, 4 को इससे डिवाइड करो तो 0.44 16, देन 13, 4 12 एंड देन 4 12, ये वैल्यू आ जाएगी। अब इस वैल्यू को आप
वेबसाइट मैंने आपको बता दी, इसको पुट करो तो आपके पास एंगल आ जाएगा, और यहां से एंगल कितना आएगा आपके पास? ये करेंगे तो ये आता है 23.4। स्टूडेंट्स इसको कोई पुट करके देख सकता है जब तक? बाकी बच्चे नोट डाउन कर लो, नोट इट डाउन स्टूडेंट्स। पुट किया किसी ने? 23.41। वेरी गुड, बिल्कुल सही, वहीं से किया रैपिड टेबल से ही। यस सर। वेरी गुड, बस इस साइट को जो है वो फेवरेट में डाल लो, और जिस फटाफट आपको जरूरत पड़ेगी, इस चैप्टर में मैंने बताया है, आगे भी कहीं जरूरत पड़े तो यहाँ से आप इनवर्स की वैल्यू निकाल सकते हो। चलिए तो टेन इनवर्स आपने निकाल लिया, दिस कम्स आउट टू बी 23.41 डिग्रीज। ओके, तो आपका जो आंसर है वो, क्योंकि एंगल इस बार 120 दे रखा है, तो इसको आप या ये भी निकाल सकते हो, या फिर आप लिख सकते हो 23 डिग्रीज भी करेक्ट होगा आपका स्टूडेंट्स, वो भी गलत नहीं होगा, 23.4 डिग्री लिख देंगे तो भी चल जाएगा। तो स्टूडेंट्स आई होप कि आप अच्छे से समझ गए होंगे, कोई प्रॉब्लम है किसी को? नोट डाउन कर लो बेटे जल्दी से। सर डन। वेरी गुड, डन सर। हाँ तो मैं देखता हूँ आपको क्वेश्चन, कोई होमवर्क क्वेश्चन के लिए। दो क्वेश्चन है आपके लिए, सिंपल सिंपल। फर्स्ट क्वेश्चन, यू हैव टू फोर्सेस, 2 न्यूटन एंड 3 न्यूटन, ओके, एंड देयर रिजल्टेंट फोर्स इज 4 न्यूटन। तो आपको थीटा बताना है, व्हाट इज द एंगल बिटवीन दीज टू फोर्सेस। ओके स्टूडेंट्स निकाल लेंगे। यस। चलिए एक क्वेश्चन और है आसान सा, आपके पास दो इक्वल फोर्सेस हैं, दोनों इक्वल हैं, इस बार 2 न्यूटन 2 न्यूटन समझ लो, तो इक्वल फोर्सेस हैं, और अगर उनके बीच का एंगल 60 डिग्री है तो रिजल्टेंट आपको निकालना है, रिजल्टेंट निकालना है, तो इसमें डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों निकाल लेंगे बेटा। ओके चलिए, दो क्वेश्चन हो गए आपके होमवर्क में, और तीसरा क्वेश्चन वो हम पहले कर चुके हैं लेकिन मैं फिर से दे देता हूं उसको। दोनों फोर्सेस इक्वल है आपकी, और थीटा इस बार 120 डिग्री, तो रिजल्टेंट बताना है आपको क्या होगा। तो आपको पता है जब भी मैं रिजल्टेंट वैक्टर बोलूंगा तो आपको उसका मैग्नीट्यूड भी बताना है और आपको उसकी डायरेक्शन भी बतानी है। इज दिस क्लियर? तीनों क्वेश्चन होमवर्क क्वेश्चन समझ आ गए, इजी इजी है। Yes, sir. चलो तो कर, ओके ठीक है स्टूडेंट्स, दैट्स ऑल फॉर टुडे, थैंक यू।